हेलो एवरीवन, शिक्षा विद दीक्षा में आपका स्वागत है। तो आज हम जानेंगे कि हमें हिकअप्स या हिचकी क्यों आती है। नॉर्मली जब आपको अपने घर में या कहीं भी हिकअप्स होना स्टार्ट होते हैं तो आपने यही सुना होगा कि आपको कोई याद कर रहा है, पर एक्चुअली ये रीज़न नहीं होता है। जब हम सांस लेते हैं या छोड़ते हैं तो उसमें एक प्रोसेस चलता है जिसमें कि डायाफ्राम जो कि एक मसल है वो हेल्प करता है। डायाफ्राम एक प्रकार का मसल है जो कि लंग्स और स्टमक के बीच में पाया जाता है। जब हम इनहेल करते हैं तो ये डायाफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है और जब हम एक्सहेल करते हैं तो ये डायाफ्राम रिलैक्स हो जाता है और यह प्रोसेस कंटिन्यूसली चला रहता है जब हम नॉर्मली भोजन खाते हैं या पानी पीते हैं। बट जब हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं या जल्दी जल्दी खा लेते हैं या जल्दी जल्दी पानी पी लेते हैं, जल्दी जल्दी खाने की वजह से जब हम एयर को इनहेल करते हैं, मतलब जब हम सांस लेते हैं तो जो एयर हम इनहेल करते हैं वो वॉइस बॉक्स को हिट करती है, जिसकी वजह से वोकल कॉर्ड बंद हो जाती है और हमें हिकअप या हिचकी आना शुरू हो जाती है। कई बार ये हिचकी आपको कुछ टाइम के लिए रहेगी और कई बार ये घंटों तक आपको परेशान करती रहेगी। तो अब हमारे पास क्वेश्चन आता है कि इस हिचकी से कैसे बचा जा सके। इससे बचने के लिए आप हनी से भरा हुआ 1 स्पून डायरेक्टली ले सकते हैं। दही में थोड़ा सा नमक डालने से भी हिचकी को रोका जा सकता है। इसके अलावा ठंडे पानी को धीरे धीरे पीने से या अपनी सांसों को कुछ देर के लिए रोकने से भी हिचकी से निजात पाई जा सकती है। अपने माइंड को डाइवर्ट करने से भी हिचकी से तुरंत राहत मिलती है। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू शिक्षा विद दीक्षा। थैंक यू।